अगर सड़क में आप बिना हेलमेट के मोटरसाइकिल चलाते हैं तो आपको फाइन भरना पड़ता है। अगर आप हेलमेट खोलो, मारेंगे माधर चोद, हेलमेट खोलो ना। 3 सवारी जाते हैं तो भी आपको फाइन भरना पड़ता है, क्योंकि ये सड़क सुरक्षा अधिनियम के तहत कानूनी प्रक्रिया है। ठीक है, होना भी चाहिए, सड़क सुरक्षा होना भी चाहिए। और आपको ये वाला वीडियो में दिखा रहा हूँ, लगता है कि इसमें ओवरलोड नहीं है। ये ट्रेन की बोगी है, इसमें बिल्कुल भी ओवरलोड नहीं है, सही से बैठे हुए हैं। और आप बताइए कि इसके लिए कानूनी प्रक्रिया है कि नहीं, क्या ये